नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर सूर्या आप सभी का आपके YouTube चैनल सही खुराक में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज आप सभी के लिए एक आयुर्वेदिक मेडिसिन के बारे में जानकारी लेकर आई हूँ, जो बहुत से लोगों को पता होगा और बहुत से लोगों को नहीं पता होगा। तो इस वीडियो के माध्यम से आप सभी के लिए जानकारी है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाना बिल्कुल ना भूलें। तो आइए दोस्तों, अब बात करते हैं वह कौन सी मेडिसिन है जिसके बारे में मैं आप सभी को बताना चाहती हूँ। तो दोस्तों, यह एक झंडू कंपनी की झंडू कफ सिरप है। झंडू कफ सिरप पीने से क्या फ़ायदे होते हैं और क्या नुकसान होते हैं और इसका पीने का सही तरीका क्या होता है, इन सभी जानकारियों को पाने के लिए आप हमारी वीडियो के लास्ट तक बने रहें। आइए दोस्तों, अब बात करते हैं झंडू कफ सिरप पीने से क्या क्या फ़ायदे होते हैं। झंडू कफ सिरप पीने से बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। बस आप 5 रुपए में अपनी खांसी को बंद करें। झंडू कफ 5 रुपए का एक पैकेट होता है। उस पैकेट को आपको पीना है। पीने के बाद तुरंत आपकी खांसी बंद हो जाएगी। झंडू कफ सिरप बहुत ही अच्छी है। इसको पीने से आपकी खांसी तुरंत बंद हो जाती है। तो आप झंडू कफ सिरप का सेवन करें। आइए दोस्तों, अब बात करते हैं झंडू कफ सिरप पीने का सही तरीका क्या होता है। तो झंडू कफ सिरप पीने का सही तरीका यह होता है कि आप इसे दिन में 3 बार पिएं। सुबह, दोपहर, रात में एक झंडू कफ सिरप का पैकेट लें और उसे 1 कप गुनगुने पानी में घोल के पीना है। गुनगुने पानी में घोल के पीने से आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। तो आप दिन में 3 बार पिएं तो आपकी खांसी तुरंत बंद हो जाएगी। तो आप गुनगुने पानी के साथ लेना बिल्कुल ना भूलें। झंडू कफ सिरप का सेवन छोटे बड़े सभी लोग कर सकते हैं। आइए दोस्तों, अब बात करते हैं झंडू कफ सिरप पीने से क्या नुकसान होते हैं। झंडू कफ सिरप पीने से कोई नुकसान नहीं होते हैं। यह जड़ी बूटियों से बनी हुई एक आयुर्वेदिक औषधि है। इसको पीने से कोई नुकसान नहीं होते हैं। अगर कोई इस सिरप का सेवन करता है और उसे कोई नुकसान लगते हैं तो वह अपने डॉक्टर की सलाह के बिना इस औषधि का सेवन न करें। दोस्तों, मेरे द्वारा दी गई हुई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें, दोस्तों से शेयर करें। ऐसी ही मेडिसिन के बारे में कोई जानकारी लेनी हो तो प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। अगली वीडियो में फिर मिलेंगे ऐसे ही मेडिसिन के बारे में जानकारी लेकर। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।